शहद ले लें, प्याज को भूबल में, केरी में, राख में, समझ गए, गरम में, इसमें दबाएं। जब दबाएंगे वो गर्म हो जाएगा, ऊपर वाला छिलका जल जाएगा, ऊपर वाला छिलका हटा लें और इसको दबा के इसको निचोड़ें और इसका पानी निकालें। अब इसका पानी और शहद हम वजन, सुबह शाम दोपहर जितनी भी जरूरत हो 2 चम्मच ले सकते हैं। हर किस्म की खांसी, सांस का मसला हल हो।